गुड इवनिंग फ्रेंड्स। अप्रैल 360 इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। आज आपके लिए हम फिर से लेकर आए हैं एक यामाहा का कैसेट डेक जिसका मॉडल है KXW321 डबल कैसेट डेक है। ठीक है, ये बहुत पॉपुलर मॉडल है। आप लोग यूट्यूब में अक्सर इस मॉडल को देखते होंगे। तो ये जो मॉडल है, इस मॉडल का खासियत तो बहुत नॉमिनल फीचर्स हैं, लेकिन प्लेबैक क्वालिटी ज़बरदस्त है, रिकॉर्डिंग क्वालिटी भी ज़बरदस्त है। तो पहले मैं इसका आज मैं इसका प्राइस आपको पहले बताना चाहूँगा। ये प्राइसिंग है 10,000 का। अब आप ये बोलिएगा कि नेट में ही ये आराम से 8,000 9,000 में मिल जाता है, लेकिन ये जो पर्टिकुलर सेट है इसका प्राइसिंग आपको पड़ेगा 10,000। क्यों? उसकी वजह यही है कि इसका कंडीशन ब्रांड न्यू कंडीशन में है। मैं आपको दिखा देता हूँ। मैंने इसीलिए सेट को खोल के रखा है ताकि मैं आपको दिखा पाऊँ। देखिए सर, इसका इंटरनल कंपोनेंट है सेट का, मोटर से ले करके आप टोटल पार्ट्स जो है इसका देख सकते हैं। बिल्कुल ये नई कंडीशन में है। और इसका कैसेट मैकेनिज़्म अगर आप देख पा रहे होंगे तो आप देखिए, इसको मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये देखिए, ये जो है बिल्कुल एक नई कंडीशन में ये है सेट। तो इसीलिए इसकी प्राइसिंग थोड़ी सी ज़्यादा है, क्योंकि जितना कंडीशन अच्छा होता है सेट का प्राइसिंग भी वैसा ही होता है। तो मैं आप लोगों को थोड़ा सा इसको प्लेबैक करके दिखा दे रहा हूँ। ये ऑन हो गया सेट। अच्छा, फिर से ऑफ़ करते हैं, ऑन करते हैं। ठीक है, अभी देखिए इसको रिवाइंड कर रहे हैं हम। ठीक है, ये रिवाइंड हो रहा है, ये फॉरवर्ड है। अब इसको हम प्ले कर लेते हैं। देखिए सर, इसको ऑटो रिवर्स करते हैं। डायरेक्शन यहाँ पे है। चलिए, दोनों तरफ ही कैसेट जो है वो ख़त्म हो जाती है। दिल पे काबू आए नजर कहीं ना, राजा बाबू चल गया कोई जादू, ना रहा दिल पे काबू, क्या कर गई है। चलिए, इसको सर स्टॉप कर लेते हैं। मैं दूसरा कंपार्टमेंट आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे एक रिकॉर्डिंग करने वाली कैसेट डली हुई है, तो मैं इसको रखता हूँ और इसको आपको प्लेबैक करके दिखा देता हूँ। पहले इसको फॉरवर्ड करते हैं। देखिए, ये फॉरवर्ड हो रहा है। ये रिवाइंड करते हैं। देखिए, ये रिवाइंड हो रहा है। इसको प्ले कर लेते हैं। चल गया कोई जादू, ना रहा दिल पे काबू, आए नजर कहीं ना। ऑटो रिवर्स। ठीक है फ्रेंड्स, इसको हम स्टॉप कर लेते हैं। इधर इसको दोबारा इसको हम यहाँ पे डाल देते हैं। और ये जो है, ये इसका मैंने इसको रिकॉर्डिंग के लिए इसको मैंने डाल दिया। ठीक है, ठीक है। अब मैं इसको रिकॉर्डिंग करता हूँ। वन टच रिकॉर्डिंग होती है इसकी, मैं नॉर्मल में ही कर रहा हूँ। ठीक है। अच्छा, इसको हम स्टॉप कर लेते हैं। ज़रा सा इसका डायरेक्शन हम चेंज कर देते हैं। इसका डायरेक्शन चेंज हो गया। अब मैं इसको नॉर्मल में करता हूँ। ठीक है, चलिए थोड़ा सा स्टॉप कर लेते हैं। थोड़ा सा हाई स्पीड डबिंग भी कर लेते हैं। स्टॉप हो गया, रिवाइंड करते हैं, तो प्ले कर लेते हैं। बिल्कुल ओरिजिनल रिकॉर्डिंग है सर।
ये रिकॉर्डिंग जितना पार्ट मैंने किया था वो ख़त्म हो गया। अब मैं एक काम करता हूँ, इसको हम स्टॉप कर लेते हैं और आपको इसको बैक साइड से भी दिखाते हैं, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये इसका बैक साइड व्यू है ना। आप देख सकते हैं कि क्या फ्रेश है, आप खुद देख सकते हैं सेट कितना फ्रेश है, बिल्कुल नया है। तो ये इसका बैक साइड व्यू है। अब मैं इसका टॉप पैनल को डाल के भी आपको दिखा देता हूँ। हाँ देखिए, ये इसका टॉप पैनल व्यू है, बिल्कुल फ्रेश है सर, उसमें कोई दो मत नहीं है। तो मैंने आपको प्राइसिंग इसका पहले ही बता दिया है कि ये सेट अगर किन्हीं को चाहिए है तो उसका प्राइसिंग पड़ेगा 10,000, ठीक है। और लेके खुश रहेंगे, जो भी लेंगे इसको खुश रहेंगे। ओके फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग।